जिंदगी में कभी हम लोग नहीं भूलेंगे कि तुमने बाबरी तोड़ के राम मंदिर बनवाया। और तुम लोग ना भूल सको इसलिए उसमें 2100 किलो का घंटा लगाया हूँ। जब वो सुबह शाम बजेगी ना तो मुगलों के कब्र से भी आवाज आएगी, जय श्री राम। हो जन्म जन्म की खोज बताए, राम से चल के राम पे आए।